हे गाइस, वेलकम बैक टू योर ऑन चैनल प्रियंका द फार्मासिस्ट। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बच्चों के कोल्ड कफ के लिए बहुत ही बेहतरीन नुस्खा जो है बेसन का शीरा। फ्रेंड्स, ये एक ऐसी रेमेडी है जो आप अपने बच्चों को अगर रात को एक कटोरी खिला देंगी तो सुबह उनका कफ और कोल्ड गायब होता दिखेंगी। तो फ्रेंड्स, वैसे भी अपने घर की रेमेडीज सबसे अच्छी होती हैं। बहुत सारी रेमेडीज ट्राई करके थक गए हों तो एक बार इस रेमेडी को भी जरूर ट्राई करें। आज रात ही बच्चों को बेसन का शीरा बनाकर खिलाएं और देखेंगे ये कैसे असर करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि एक पैन के अंदर एक पार्ट देसी घी लेना है। फ्रेंड्स, बेसन का शीरा बनाने के लिए रेशो रहता है 1:1:1, मतलब तीनों पार्ट्स इक्वल क्वांटिटी में डाले जाते हैं, जिसके अंदर मैं सबसे पहले यूज कर रही हूँ देसी घी। 1 कप यूज कर सकते हैं, एक छोटी कटोरी यूज कर सकते हैं, जिस क्वांटिटी में भी आपको बनाना हो उतना यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, इसके क्वांटिटी ऑफ बेसन जो है ऐड करना है। देखिए फ्रेंड्स, ये बेसन जो है आप छान के भी यूज कर सकते हैं, डायरेक्टली भी यूज कर सकते हैं। अगर बेसन रिफाइंड क्वालिटी का है तो आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं। आपको ध्यान ये रखना है कि आपको उसको अच्छे तरीके से चलाते रहना है ताकि उसके अंदर कोई भी लम्प्स नहीं आए। अगर आप इक्वल क्वांटिटी में घी डालेंगे और उसको अच्छे से चलाएंगे तो उसकी क्वांटिटी अच्छी रहेगी, उसके अंदर लम्प्स भी नहीं बनेंगे। जितना बेसन और जितना घी मैंने इसके अंदर डाला है उतना शीरा एक टाइम के लिए बच्चे के लिए सफिशिएंट है। अगर बहुत ही छोटा बच्चा है, जैसे कि अभी 8 महीने का बच्चा है, तो आप नया फूड इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसमें आप सिर्फ 2 या 3 चम्मच छोटे बच्चे को खिलाएं। उसके बाद आपने देखना है कि कम आंच के ऊपर आपने इसको भूनना है। फ्रेंड्स, आप इसको कॉन्टिन्यूसली चलाते रहें, भूनते रहें। इसको आप तब तक भूनें जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। एक स्टेज पे आकर के आप देखेंगे कि इसके अंदर से बहुत अच्छा अरोमा, बहुत अच्छी खुशबू जो है आने लगी है। फ्रेंड्स, ये जो बेसन होता है ना, इसकी बहुत सारी क्वालिटीज होती हैं। देखिए, एक तो इसके अंदर फैट कंटेंट अच्छा होता है, दूसरा इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स का कंटेंट बहुत अच्छा होता है, तीसरा इसके अंदर प्रोटीन कंटेंट भी बहुत अच्छा होता है। तो आटे के कंपैरिजन में बेसन बच्चों की हेल्थ में बहुत अच्छा काम करता है, इसीलिए हम अपने बच्चों को बेसन का शीरा देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब गैस को मैंने कम ही रखा है सिर्फ आप लोग को दिखाने के लिए। और दूसरा, आप ये देखिए कि हलवे का कलर चेंज होने लगा है। इस स्टेज पे आकर के आपको इसके अंदर पानी डालना है। ध्यान रहे इससे ज्यादा कलर चेंज ना करें, क्योंकि फिर इसका कलर एकदम से चेंज होने लगता है और ब्राउन चॉकलेट जैसा होने लगता है। पानी जो है आप पौना ग्लास इसके अंदर डाल सकते हैं। अगर आपने छोटी कटोरी घी या छोटी कटोरी बेसन की ली है तो पौना ग्लास यानी कि 2/3 ग्लास ऑफ वाटर आप इसके अंदर ऐड करें और उसको कॉन्टिन्यूसली चलाते रहें। अगेन मेक श्योर कि उसके अंदर लम्प्स नहीं। फ्रेंड्स, जैसे ही आप इसको 2-3 मिनट के लिए चलाएंगे तो आप देखेंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी चेंज होने लगी है। गैस मैंने कम ही रखी है। उसके बाद आप इसकी गैस को बंद कर दें। शुगर जो अब ऐड करनी है, इक्वल क्वांटिटी ऑफ शुगर है, ये भी आपने ऐड करनी है गैस बंद करने के बाद और उसको अच्छे से चला दें। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने कंसिस्टेंसी कितनी पतली रखी है। कोल्ड कफ के लिए जरूरी है कि आप बच्चों को कंसिस्टेंसी पतली ही रखें ताकि बच्चे आराम से उसको कंज्यूम कर सकें। इसको तब तक भूनना है जब तक पैन अपना साइड छोड़ना शुरू ना कर दे। सिर्फ इतना सा प्रोसीजर है फ्रेंड, देखिए, और हमारे बच्चों के लिए ये बेसन का शीरा रेडी हो चुका है और आप इसको यूज करके अपने बच्चे के कोल्ड कफ को ठीक कर सकते हैं। देखिए, कंसिस्टेंसी देखिए इस तरीके की होनी चाहिए। आप चाहें तो थोड़ा पतला और कर सकते हैं, गाढ़ा ज्यादा ना करें, क्योंकि फिर वो बच्चे यूजुअली डिनाई करते हैं, बच्चे वो खाते नहीं हैं। बच्चा 4-5 साल का है तो 1 कटोरी उसको खिला दीजिए, थोड़ा बड़ा है तो भी आप तो 1 कटोरी उसको खिला दीजिए। छोटा बच्चा है तो आई सजेस्ट कि 3-4 चम्मच से ज्यादा ना खिलाएं। फाइनली इट इज डन, इट इज गोइंग टू सर्व। अब आप देख सकते हैं कि कैसे जो है इसकी कंसिस्टेंसी बढ़िया हो गई है एंड बिलीव मी फ्रेंड्स, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। दूसरी बात इसके अंदर ये ध्यान रखने वाली है कि इसके अंदर कोई भी नट्स वगैरह ऐड ना करें, क्योंकि वो बच्चे को कोल्ड कफ में नुकसान ही करते हैं। सिंपल सी रेसिपी है, इजी सी रेसिपी है। आई होप कि आपको ये अच्छी लगी होगी। अगर बच्चों को कोल्ड कफ में ये बेनिफिट करे तो मुझे कमेंट में जरूर बता दें।
तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। दिस इज प्रियंका साइनिंग ऑफ राइट नाउ। यू डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल और ये वीडियो और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आई वुड लव कि अगर आप मेरी वीडियो शेयर करेंगे। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स। आई विल सी यू बैक इन माई नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।